Junaio, Joe, distinguished guests and friends, Nancy and I welcome you to the White House. Mr. Prime Minister, our discussions today were upbeat, cordial, and productive, and will undoubtedly strengthen the bonds of friendship between our two nations. I'm pleased to report that though today's meeting was our first, we talked with the directness and ease of two longtime colleagues. This tells me, far more than words alone, that the relations between our countries are in good shape and good hands. Mr. Prime Minister, under your guidance, Pakistan is moving toward the realization of its cherished democratic ideals. The democratic path is long and difficult, but free people travel that road together. America is with you as you proceed toward this noble goal. We want you and the people of Pakistan to know, without doubt, even in the face of increasing Soviet pressures, we stand by you in defense of your sovereignty. Pakistan's determination to see Soviet troops out of Afghanistan strengthens the resolve of free men everywhere. Please take this message back to your people. We salute your courage and are proud of you. With you, we look to the day when a free Afghanistan will again be independent and truly non-aligned, the day when the millions of Afghans who have fled can return to their homes and their land to pursue their own destiny. It's time to get on with the business of peace. We Americans understand and support the aspirations of the people of Pakistan for greater prosperity and progress in a region free of tension and threats of conflict. And we applaud and strongly support the steady improvement in relations between your country and India, and we're delighted with the commitment Pakistan and its South Asian partners have made to new ventures in regional cooperation. Mr. Prime Minister, let us build on the solid foundation laid down by American and Pakistan leaders over the years. Our countries continue to share common interests and common goals. By standing together, we can make this a freer and a more peaceful world. Pakistan's national poet-philosopher, Muhammad Iqbal, once said, "My life, O God, should be like that of a candle, so that through my efforts I may try to dispel the darkness of evil and illumine the whole world." Well, Pakistan and the United States together can be a light unto the world. And so, ladies and gentlemen, let us offer a toast to the distinguished Prime Minister of Pakistan and to a future made bright by the light of friendship between our nations and peoples. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Junabe Sada, Mrs. Reagan, Khwateen Hazrat, Assalamu alaikum. Aapne mere aur mere watan ke bare mein jin pur khulus jazbaat ka meharbani ke saath izhar kiya hai, main unke liye aapka shukriya ada karta hoon. आपके ये कलमात दोनों कौमों के दरमियान दोस्ती के मजबूत रिश्तों को जाहिर करते हैं. आपकी मेहमान नवाजी और पाकिस्तान के इस्तेहकाम में आपकी ज़ाती दिलचस्पी हमारे लिए तकवियत और अत्मीनान का बायस है. जनाब सदर, ये आपकी क़्यादत की अकलमंदी और दूरंदेशी का नतीजा है कि दोनों मुल्कों के दरमियान तावन और इश्तराक ने
एक नए वसत हासिल की है और हमारे तालुकात एक नए दौर में दाखिल हो गए हैं। बाहमी हमदर्दी और खैर सगाली का जज्बा, जो दोस्ती के बुनियाद है, शुरू से ही हमारे दोनों कौमों के तालुकात में मौजूद रहा है। हमारे खित्ते में मौजूदा अहद में जो संगीन सूरत हाल पैदा हुई है, उसको आपके यहाँ पूरी तरह समझा जा रहा है। खुद आप ही के अल्फाज हैं जो आपने किसी और मौके पर कहे थे, हमने अपने मगरबी सरहदों पर पैदा होने वाले कशीदा हालात के सामने सर नहीं झुकाया, बल्कि जहाँ तक हमसे मुमकिन हुआ हमने उनका बहादुरी से मुकाबला किया। हमारे लिए ये इंतहाई खुशी और इत्मीनान का बायस है कि हमारी तरह आपने भी इस ज़रूरी ज़रूरत का फौरी एहसास किया कि हमारे खित्ते में अमन और सलामती के खातर उस बात की ज़रूरत थी कि पाकिस्तान और अमेरिका की रवायती दोस्ती को नई हरारत और तवानाई बख्शी जाए। हमें पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान बढ़ते हुए तावन पर बजातौर पर फ़ख्र है। इस तावन और दोस्ती की बुनियाद तस्लीम शुदा उसूल है। ये उसूल वही हैं जिन्हें आलमी बरदरी तस्लीम करती है, यानी अमन और सलामती, कौमों की आज़ादी और उनका हक खुद इख्तियारी। हमारा ये इश्तराक किसी भी मुल्क के जायज़ मफादात के ख़िलाफ़ नहीं है। जनाब सदर, हमने अफ़गानिस्तान के अवाम की जो मदद की है, आपने उसकी बड़े खुली दिल से तारीफ़ की है। हकीकत तो यह है कि न सिर्फ हमने बल्कि पूरे आलमी बरदरी ने अफ़गान अवाम की जायज़ मौक़ की भरपूर हिमायत की है। हम अफ़गानिस्तान के हमसाया भी हैं। अफ़गान अवाम के साथ हमारी बेशुमार सकाफ़ती और तारीखी रिश्ते हैं, इसलिए उनको तवील जदोजहद और मुश्किल वक्त में जितनी मदद भी हमसे मुमकिन हो सके हमने की है। उससे कम मदद का हम किसी सूरत में सोच भी नहीं सकते थे। ये हमारा इखलाकी और इंसानी फरीज़ा था कि हमने 30 लाख से ज़्यादा अफ़गान महाजरीन को मुनासिब खुराक और सर छुपाने की जगह दी, ताकि उनकी मुसीबत और परेशानी को किसी कदर कम किया जा सके। इस दौरान सरहद पार से पाकिस्तानी इलाके को अक्सर व बेशतर फ़ज़ाई और ज़मीनी हमलों का निशाना भी बनाया गया, जिसके नतीजे में हमारे बहुत से मासूम शहरी हलाक या ज़ख्मी हुए। लेकिन हमारी अवाम ने इन कुर्बानियों को बर्दाश्त किया और कर रहे हैं, उनके हौसले पस्त नहीं हुए। हमें पूरा यकीन है कि अफ़गान अवाम का मौक़िफ़ दुरुस्त है और वो दिन दूर नहीं जब हक गासपाना क़ुव्वत पर गालिब आकर रहेगा। अफ़गान अवाम की मुसीबत और तकलीफ़ों का दौर ख़त्म होगा, उनका वतन गैर मुल्की हमले आवरों से आज़ाद हो जाएगा और महाजरीन इज़्ज़त और एहतराम के साथ अपने घरों को वापस जा सकेंगे। ये हमारा ईमान है कि अफ़गान मसले के सिलसिले में अमेरिका ने जो मदद दी है, उस पर उसे बजा तौर से फ़ख्र करना चाहिए। हमें इसका भी यकीन है कि हमारे खित्ते की तारीख में जनाब वाला को एक मुदब्बर की हैसियत से याद रखा जाएगा। आपने किसी तौर भी न तो अपने ज़िम्मेदारियों से मुंह मोड़ा और न ही पसोपेश से काम लिया, आपने एक बड़ी चैलेंज का डटकर मुकाबला किया और वो शानदार फरीजा सर अंजाम दिया जो आज़ाद दुनिया के रहनुमा की हैसियत से अमेरिका पर आयद होता था। जनाब सदर, रियासताई मुतहदा अमेरिका ने 1951 से पाकिस्तान को जो मदद दी है, उसके लिए शुक्रगुजार हैं और उसे कदर की निगाहों से देखते हैं। इस इमदाद से हमारी इक्तिसादी तरक्की में मुनासिब इजाफा हुआ है और उसके साथ ही पाकिस्तानी कौम में खुद एतमादी का जज्बा भी पैदा हुआ है। पिछले कई बरसों से पाकिस्तान ने जनूबी एशिया में अमन और दोस्ती
के फरोग के लिए कई कदम उठाए। हमने तजवीज़ पेश की है कि जंग के इम्कानात बिल्कुल ख़त्म कर दिए जाएं और फौजों में मुनासिब कमी कर दी जाए। हमने एटमी हथियारों को तरक करने के लिए भी मुख्तलिफ इकदामात तजवीज़ किए हैं। तामीरी सतह पर भी हम जनूबी एशिया के मुल्कों में आपस के तावन को फ़रोग देने के गरज से भारत और इलाके के दूसरे मुल्कों के साथ संजीदा और बामकसद मुज़ाकरात में मसरूफ़ हैं। जनाब सदर, इस बात में ज़रा भी मुबालगा नहीं कि आपने जो पॉलिसी इख्तियार की है वो हकायक पर मबनी है। आपकी नुकचीनों के अंदाजे गलत साबित हुए। इस खत्ते से मुतलिक आपका जो जामे नुक्त नज़र है उसे तावन और मुफाहमत जैसे आला कदरों को उभारने में बड़ी मदद मिली है। कशीदगी कम हुई है और अंदेशों और खदशात को दूर करने के अमल में हौसले अफजा पेशरफ्त हुई है। इस वक्त जनूबी एशिया के इलाकाई सूरत हाल वाज़े तौर पर अमरीका के हक में है और वो बजा तौर पर इस खत्ते के तमाम ममालिक को अपने हमदर्दों और दोस्तों में शुमार कर सकता है। हमें उम्मीद है कि आप अपने पॉलिसी की तस्लीम शुदा और नाकाबले तरदीद कामयाबी से मुतमैन होंगे। हम ये भी उम्मीद करते हैं कि आप अपनी पहले फुर्सत में पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे ताकि आप अपने आँखों से पाक अमरीकी तावन की कामयाबी के नताइज देख सकें। जनाब सदर, मैं इस मौके पर आपको और मिसेस रीगन को पाकिस्तान का सरकारी दौरा करने की दावत देता हूँ, जहाँ आपका रिवायती जोश व खरोश और इंतहाई गर्म जोशी के साथ इस्तकबाल किया जाएगा। मैं आखिर में ख्वातीन व हजरात से दरख्वास्त करूँगा कि वो रियासताई मुतहदा अमरीका के सदर की हैसियत सेहत के लिए, मिसेस नैन्सी रीगन की सेहत के लिए, यहाँ मौजूद तमाम दोस्तों की सेहत के लिए, अमन और खुशहाली के लिए, अमरीका और उसके अजीम अवाम की खुशहाली और कुव्वत के लिए और पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान हमेशा बढ़ते हुए तावन और दोस्ती के लिए मेरे साथ जामे सेहत नोश करने में शरीक।